नमस्कार साथियों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश लखनऊ से वीकेपी ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे और अपनी तैयारी कर रहे होंगे। देखिए, बहुत अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी न्यूज़ आई है। नोटिफिकेशन आ चुका है CHSL 2021 के स्टूडेंट्स के लिए। और आपको बता दें किस तरीके से, क्या है डेट, क्या है सब कुछ। अभी हाल SSC की साइट पे आप देख सकते हो और सरकारी रिजल्ट पे कल से ही आ गया था कि 1 फरवरी से लिंक चालू हो जाएगी। बहुत ही अच्छी खबर है ये सबके लिए। और सबसे बड़ी चीज़, जिन लोगों का CGL और CHSL में सिलेक्शन नहीं हुआ है उन लोगों के लिए 2021 का एग्ज़ाम है। बढ़िया प्रॉपर टाइम दिया गया है CHSL 2021 का और CGL 2021 का। बहुत अच्छी तरीके से, बहुत सिंपल तरीके से, बगैर किसी डर के, बगैर किसी परेशानी के, बिल्कुल टेंशन मुक्त होके एग्ज़ाम की तैयारी करें। सिलेक्शन होना है, फेयर सिलेक्शन हो रहे हैं। गवर्नमेंट जो भी एग्ज़ाम करा रही है फेयर सिलेक्शन होते हैं। देर होती है लेकिन अंधेर नहीं है। ये ना सोचें कि मतलब एग्ज़ाम हो गए ही नहीं या कुछ होगा नहीं। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर मान लो इसका CHSL 2021 का नोटिस अभी आया तो चाहे भले ही ज्वाइनिंग 23 के बाद दे, लेकिन आपका सिलेक्शन हो जाने के बाद आपके पास कुछ कुछ ना कुछ दिन बाद आपको नौकरी मिल ही जाती है। तो इसी की तरह नोटिस जो भी आया उसको बताते हैं। ये देखिए, CHSL 2019 का 21 का नोटिस है। और जो डेट ऑफ ऑनलाइन फॉर्म देख लीजिए, 1 फरवरी से स्टार्ट हुआ है और लास्ट डेट 7 मार्च की दे रहे हैं और लास्ट पेमेंट डेट दे रहे हैं 9 मार्च की। और फिर उसका जो भी इन्होंने दिया है विंडो एप्लीकेशन फॉर करेक्शन 11 मार्च से 15 मार्च तक। CVT जो एग्ज़ाम है वो मई में शेड्यूल है, मई 2022 में। उसके बाद टायर 2 जो होता है डिस्क्रिप्टिव, उसकी नोटिफाइड सून बता रहे हैं। सबसे पहले टाइपिंग टेस्ट भी इसमें बहुत ही बड़ा की रोल करता है। CHSL और CPO-SI, ये दो ऐसे एग्ज़ाम हैं जिसमें ज़्यादा मेरिट नहीं जाती है। इसकी कट ऑफ कम जाती है और इसमें सिलेक्शन लेना आसान है। बस इसकी जो स्किल्ड है, जैसे CPO में फिजिकल होता है और CHSL में टाइपिंग टेस्ट होता है, इस पे काम किया जाना चाहिए। देखिए, इस बार वैकेंसी डाटा एंट्री ऑपरेटर की भी हैं, क्योंकि CHSL 2019 में नहीं थी। अभी CHSL 2 देखिए, CHSL 2021 का नोटिस आ चुका है। CHSL 2019 का अभी तक टायर 2 का रिजल्ट नहीं आया है। अभी CHSL 2020 का टायर 2 हो चुका है। टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट नहीं आया है CHSL 2019 का। फिलहाल CHSL 2021 की बात करेंगे। मार्च में इसका पेपर, मई में इसका पेपर होगा। बेहतर नहीं, बेहतरीन टाइम है, अभी से लग जाओ, सिलेक्शन हो जाएगा। मैं फिर से बता देता हूँ, CHSL में अगर सिलेक्शन लेना है, प्रीलिम्स में बहुत अच्छा स्कोर करना है। कुछ ना पढ़ना, आप कुछ भी तैयारी ना करें, केवल प्रीवियस ईयर CHSL 2017, 18, 19, 20, CGL 2017, 18, 19, 20, MTS 2017, 18, 19, 20, 17-18 में हुआ नहीं था तो 16 और 19 का और 20 भी हो गया है। ये सब पेपर प्रीवियस ईयर का पेपर करें, प्रैक्टिस करें। और इसके अलावा आप केवल करंट अफेयर्स की तैयारी करें। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। ये गारंटी है, दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको 170 180 से कम नंबर लाने से रोके थे। उससे ज़्यादा ही नंबर आएगा आपका। तो ये सब चीज़ें हैं। अब पे स्केल देख लेते हैं। अब वो शायद ये देखिए, लोअर डिवीज़न के लिए LDC की 19,900 से 63,200 है। और पोस्टल असिस्टेंट की 25,500 से 81,000 है। डाटा एंट्री की 25,500 से 81,000 है। और ये देखिए, लेवल 5 में आती है डाटा एंट्री की, ये DEO की 29,200 से, ये 2800 ग्रेड पे हो चुकी है। 92,300 तक जाएगी। डाटा एंट्री ऑपरेटर ग्रेड A का 25,500 से 81,000। कुछ भी चेंजमेंट नहीं है कि क्या है क्या नहीं है, साफ़ सुथरा बात है। प्रीलिम्स में 25 क्वेश्चन मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, GS के सब कुछ सेम है। कोई भी ऐसा कुछ नया कुछ नहीं आया है ना। और सारी चीज़ें दी हैं। देखिए, इसमें अर्थमेटिक में एलजेब्रा, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, ट्रिग्नोमेट्री, स्टैटिकल चार्ज, फंडामेंटल ऑपरेशन, इंटरेस्ट रेशियो, डिस्काउंट, प्रॉफिट लॉस, टाइम एंड डिस्टेंस, टाइम एंड वर्क, ये सब दिया है। नंबर सिस्टम देखिए, सिलेबस देखना भी ज़रूरी है। जो लोग नए बच्चे हैं उनके लिए टाइपिंग टेस्ट के बारे में भी दिया है, डाटा एंट्री के बारे में भी दिया है। ठीक है, उसके बाद ये सारी चीज़ें दी हुई हैं, आप नोटिस में जाके देख लें। और CHSL 2019 का और ख़ासकर MTS 2020 का रिजल्ट आपको जल्दी देखने को मिलेगा। कभी भी आपका रिजल्ट आ सकता है MTS 2020 का। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए सब इतना ही, मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।